हेलो दोस्तों, टाइल्स लगाते हो और बाद में ढप ढप की आवाज़ आती है। क्या करें? 6 mm का डायमंड ड्रिल बिट लेंगे और छेद करेंगे। पतला सीमेंट का घूल डालकर पिलाएंगे और टाइल्स ठीक हो जाएगा। धीरे धीरे हथौड़ा करे मार कर पिलाएंगे, बाद में ठीक हो जाएगा। इस तरह आप भी कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, आप टाइल्स लगाते हो अब बाद में ढप ढप की आवाज़ आती है तो क्या करें? 6 mm का डायमंड ड्रिल बिट लेंगे और छेद करेंगे। पतला सीमेंट का घोल बनाकर पिलाएंगे, उससे हमारा टाइल्स ठीक हो जाएगा।